ये वीडियो टीबी के ऊपर है, यानी ट्यूबरक्लोसिस। एक सवाल था कि एक पेशेंट का कि क्या सर, क्या ये टीबी है वो क्या सिर्फ गरीबों लोगों को होती है? नहीं, ऐसा कुछ नहीं है। टीबी किसी भी इंसान को हो सकती है। टीबी एक इन्फेक्टेड पेशेंट अगर वो खांसता है पब्लिक प्लेस में, तो टीबी किसी हेल्दी इंसान को हो सकती है। अब करना है क्या आपको, अगर आपको बुखार आता है, लंबे समय से खांसी होती है और वेट लॉस होता है, तो आप नियर बाई डॉक्टर को अवश्य दिखाएं और कोशिश करें कि घर से खा के चलें। और टीबी अगर आपको है तो आप मास्क का इस्तेमाल करें, इसको और लोगों में से इसका संक्रमण होने से बचाएं। फॉर मोर इन्फॉर्मेशन वीडियोज़ लाइक दिस, इसे शेयर करें अपने दोस्तों के साथ और फैमिली मेम्बर्स के साथ, ताकि टीबी का रोकथाम जल्द से जल्द हो सके।